आज मेरे पास एक रैंडम बंदे की कॉल आई जो कि मेरे को बता रहा था कि जो 2 दिन पहले हम लोग ने जो ऑर्डर किया था वो आ चुका है, तो उसको लेने फटाक से पहुंच गए। तो तुझे रही वो चीज जिसकी शॉपसी पे प्राइस 60 रुपए है। अब इसके अंदर क्या है वो जानने से पहले, लेकिन अगर आप चिंचैन के फैन हो तो वीडियो को लाइक करो, लेकिन अगर आप डोरेमोन के फैन हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं देखना चाहता हूँ किसके ज्यादा फैन है। इसके अंदर मिली हम लोग को ये 2 राइफल और ये 6 छल्ले। अब डायलॉग बाजी। इसे बोलते हैं मैगजीन, इसको डालते इधर ऐसे, और इसको बोलते हैं ट्रिगर। इससे उंगली रखी और तान दिया जिस पे तानना है।